बाहर हो रहा है बारिश का मौसम और अंडे की ये रेसिपी ये मौसम के लिए परफेक्ट है। तो अंडों को बॉईल करके उसका येलो पार्ट अलग कर लेंगे और वाइट वाले पार्ट को अच्छे से चॉप कर लेंगे। फिर इसमें डालेंगे 4-5 चम्मच बेसन, 2 चम्मच राइस फ्लावर, 2 एग योक, कुछ मसाले, कड़ी पत्ता, बहुत सारा हरा धनिया, प्याज और एक कच्चा अंडा इसमें फोड़ लेंगे। अच्छे से इसे मिक्स कर गर्मा गर्म तेल में इसके पकौड़े फ्राई करेंगे। तो कुछ इस तरह से तैयार होते हैं झटपट से बनने वाले एग 65।